हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू जेएच व्हील्स। आपके लिए लेके आया हूँ मोस्ट लाइट वेट मशीन यामाहा MT-15। गाड़ी बिल्कुल ही क्लीन और मिंट कंडीशन में देख सकते हैं आप। आपके सामने 2020 मॉडल है। मैट ब्लू कलर में गाड़ी है। लगभग 20 से 22 हज़ार किलोमीटर चला है। सेकंड ओनर गाड़ी है विद एसेसरीज। पीछे टॉप बॉक्स का रैक भी लगा हुआ है। क्लीन और मिंट कंडीशन में गाड़ी है। गाड़ी का आस्किंग प्राइस होने वाला है 1,25,000। फॉर मोर डिटेल्स आपको नीचे दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट करना है। फॉलो करते हैं हमारा इंस्टाग्राम पेज JH_Wheels। थैंक यू।